लो जी मेरे भाई एक कबूतर खरीदा भाई, फेमस ब्रीड है लंबाटी, लंबाटी बोलते हैं ना। हाँ लंबाटी, लंबाटी भाई, लंबाटी ब्रीड में से कबूतर है भाई। कबूतर देख लो, प्रॉपर रिंग है कबूतर की आंख में माशाल्लाह से। कबूतर चेक करो भाई, हेड शेप चेक करो कबूतर की माशाल्लाह, कितने लंबे चेहरे में। हमारे यहाँ अनारा बोलते हैं, लेकिन इसमें अनारे में भी कोई और ब्रीड होती है रेगदार में ना। बहुत तगड़ा कबूतर है माशाल्लाह से। ये देखो, ये देखो हल्का सा लिलदुमा कबूतर है, नाखून मंजी देखो, और बैठक बड़ी ज़बरदस्त है इस कबूतर की। अभी दिखाता हूँ बैठक आपको। लो जी भाई कबूतर देखो इधर आगे, कबूतर की बैठक भी देखो, ओरिजिनल लंबाटी बिल्कुल जिसे बोलते हैं, बिल्कुल ओरिजिनल भाई माशाल्लाह। कबूतर चेक करो भाई, जिस भी भाई को चाहिए हो कर ले कॉन्टैक्ट 99 99 30 11 50 99 99 30 11 50।